दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी मौना लोआ, जो अमेरिका के हवाई द्वीप पर स्थित है, ये न केवल विशाल है बल्कि दुनिया के सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक भी माना जाता है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई लगभग 4169 मीटर है, लेकिन इसका अधिकांश विशालकाय हिस्सा समुद्र की गहराइयों में छिपा हुआ है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यदि इसकी वास्तविक ऊंचाई समुद्र के तल से मापी जाए तो ये माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा या उसके बराबर साबित हो सकता है। सदियों से इसके निरंतर लावा प्रवाह ने न केवल इसके स्वरूप को बदला है बल्कि पूरे द्वीप के आकार को भी आकार देने का काम किया है। वास्तव में ये प्रकृति का एक अद्भुत रहस्य है कि एक इतना शक्तिशाली ज्वालामुखी जिसका बड़ा हिस्सा अदृश्य होकर भी विशालकाय बना हुआ है।